कि लोगों को सांस लेने में दिक्कत और बुखार व खांसी का सामना करना पड़ रहा है। हॉस्पिटल भरे पड़े हुए हैं। हालांकि प्रदूषण का जो स्तर है पिछले साल की अपेक्षा इस बार रोहतक में कम देखने को मिला है। आज की बात करें तो आज एयर क्वालिटी इंडेक्स 200 अंक तक पहुंच गया था। इस वक्त हम एक गांव में खड़े हुए हैं। आप देख सकते हैं कि आपको चारों ओर धुआं ही धुआं नजर आएगा। न केवल शहर में बल्कि गांव में भी स्थिति जो है चिंताजनक बनी हुई है। चारों ओर आपको धुआं नजर आएगा। ये कुछ और नहीं बल्कि पोल्यूशन है। जो धुआं है जो आंखों में लोगों के घुस रहा है। इसके अलावा सांस लेने में दिक्कत और जो गंभीर बीमारी के जो मरीज हैं उनको भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। खेतों में भी आप देख सकते हैं कि हरियाली के साथ साथ जो धुआं है वो भी आपको साफ साफ नजर आ रहा होगा। हालांकि इस बार जो पराली जलाने हैं वो 60% कम रहे हैं। बावजूद इसके भी जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और लोगों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि जो अधिकारी हैं वो बार बार यही कह रहे हैं कि वो इसका पूरी तरह से इंतजाम कर रहे हैं। हालांकि जो कंस्ट्रक्शन के काम चले हुए हैं उन पर जो ज़्यादातर रोक नज़र नहीं आ रही है। हालांकि जो प्रशासनिक अधिकारी है वो दावे जरूर कर रहे हैं लेकिन वो दावे कागजों तक ही सिमट कर रह गए हैं। ऐसे में डॉक्टरों ने लोगों को सलाह दी है जो गंभीर बीमारी के जो मरीज हैं वो अपने घरों में रहे और ज़्यादा जरूरी होने पर ही लोग बाहर निकले, अन्यथा अपने घरों में रहकर खुद ही अपनी देखभाल कर सकते हैं।